हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में एक और कमेंट पिक करते हैं। वो क्या है, लकी सिंह जी ने वो कहते हैं, अंशुल भाई मेरी एक्टिवा 125 है और उसमें प्रॉब्लम ये है कि जब भी मैं उसे चलाता हूँ तब मैं ब्रेकर या ऊबड़ खाबड़ रोड पर चलाता हूँ तब नीचे से आवाज़ आती है और उसकी डिस्प्ले साइड से भी। भाई जल्द से जल्द कोई सोल्यूशन बताओ। उनका कहना ये है कि जब भी अपनी गाड़ी को ऊबड़ खाबड़ रोड में चलाते हैं या फिर अपनी गाड़ी को मतलब ख़राब रास्तों में चलाते हैं तो उनकी गाड़ी के नीचे से साउंड आ रही है और उनके वाइज़र से, यानी कि वो मीटर की बात कर रहे हैं, उससे भी साउंड आ रही है। देखिए, मैं आपको ऑलरेडी सॉल्यूशन बता चुका अपनी कई सारी वीडियोज़ में, लेकिन फिर भी मैं आप पे डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ कि एक्चुअली में होता क्या है। देखिए, 95% और 5% का रेशियो अपन लोग लेके चलेंगे। 95% में केस क्या होता है कि आपकी गाड़ी से जो सेंट्रल स्टैंड है उसी साउंड आती है, और 5% केस में क्या होता है कि हमारी गाड़ी के जो चेसिस होती है उसके ऊपर जो हमारे फ्रेमवर्क पूरा बैठाया जाता है गाड़ी का, उससे साउंड आती है। तो पहले बात करते हैं 95% केस की, बिकॉज वो एक मेजॉरिटी रोल प्ले कर रहा है आपकी गाड़ी में साउंड। तो होता क्या है, सेंट्रल स्टैंड जो होता है आपकी गाड़ी का, उसमें जो स्प्रिंग लगी होती है, अब आप देखिए मैं आपको दिखाता हूँ कि बेसिकली वो स्प्रिंग कहाँ पे है। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपका सेंट्रल स्टैंड है। स्प्रिंग में मैं थोड़ा सा बाद में आता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं सेंट्रल स्टैंड की बुश की। तो आप लोग देख पाएंगे ये मेरा सेंट्रल स्टैंड है, मतलब मेरी गाड़ी का, ये मेरा ही चैनल है अंशुल वाजपेयी, इसको मैंने 3 साल पहले अपलोड करके रखा हुआ था। ये जो सेंट्रल स्टैंड है यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं, ये बुश लगा हुआ है सेंट्रल स्टैंड में। ये एक रबड़ का बुश लगा होता है। ये बेसिकली हेल्प हमें करता है कि जब आपकी गाड़ी का सेंट्रल स्टैंड ऊपर जाके गाड़ी के चेसिस में लगता है, तो जब चेसिस में लगेगा तो दो मेटल के पार्ट्स अगर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे, अगर मेटल के पार्ट्स आपस में टच होंगे तो वो साउंड क्रिएट करेंगे जब भी गाड़ी जो है आपकी चलेगी। तो ये बुश हमें प्रोटेक्ट करता है कि आपका जो ये सेंटर स्टैंड है आपके गाड़ी के चेसिस में जाके ना लग जाए। तो ये बेसिकली ये वो बुश है, वो हेल्प करता है। अब देखिएगा, ये देखिए ऊपर चेसिस है, ये चेसिस जो गाड़ी की है, यहाँ पे देखिए बुश के जो है निशान बने हुए हैं, ये जो है मार्क्स छूटे हुए हैं बुश के, ये वो बता रहे हैं ताकि जो आपका जो बुश है गाड़ी का वो डायरेक्टली ऊपर जाके यहाँ पे लग जाता है गाड़ी के चेसिस में। ये तो बात हो गई आपके बुश की, यानी कि अगर आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या चेक कराना है कि आपकी गाड़ी का जो बुश है वो बहुत पुराना, बहुत घिस तो नहीं गया। अगर वो घिस गया है, पुराना हो गया, ख़राब हो गया, टॉर्न हो गया है, तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी गाड़ी का जो बुश है उसे चेंज करवा देना है। जब बुश का काम हो जाए तो हमें चेक करना है ये जो गाड़ी के सेंटर स्टैंड में जो ये स्प्रिंग लगी रहती है, ये गाड़ी के सेंटर स्टैंड में जो ये स्प्रिंग लगी होती है, आपको स्प्रिंग चेकआउट करनी है। अगर ये स्प्रिंग बहुत ज़्यादा लूज़ हो गई, ये ख़राब हो गई, तो आपको सेकेंडली ये स्प्रिंग चेंज करवाना है। क्या करवाना है, ये जो स्प्रिंग है इसे चेंज करवाना है। थर्ड स्टेप आपको क्या फॉलो करना है, ये जो सेंट्रल स्टैंड है, ये आपका सेंट्रल स्टैंड है, ये प्रॉपर्ली बाहर आ जाता है। और जब ये बाहर आ, यानी कि जब निकल इस सेंट्रल स्टैंड को बाहर निकलवा के प्रॉपर इसके अंदर जो ये आप लोग रॉड देख पा रहे हैं, ये जो 2 होल सेंट्रल स्टैंड में, इसके ऊपर जो आपको ये विजिबल सिलेंड्रिकल स्पेस आप लोग देख पा रहे हैं, इसके अंदर जो है प्रॉपर ग्रीसिंग की जाती है। जब ये यहाँ से प्रॉपर ग्रीसिंग होती है तो क्या होता है कि रस्ट लगने की वजह से और भी बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिसके कारण जो है साउंड क्रिएट होती है। तो यहाँ पे आपको प्रॉपर यहाँ पे इसमें ग्रीसिंग करवानी है और इसको बाद में इंस्टॉल या फिर फिट करवा देना है। फोर्थ क्या होता है कि जब आपका सेंट्रल स्टैंड ऊपर लग रहा है तो ध्यान दीजिएगा कि आपका सेंट्रल स्टैंड में काफ़ी ज़्यादा प्ले ना हो, यानी कि सेंट्रल स्टैंड हमेशा थोड़ा सा टाइट होता है, कभी भी ज़्यादा प्ले वो नहीं देता है। थोड़ा सा टाइट रहेगा तो आपका सेंट्रल स्टैंड ईजिली जो है आपके गाड़ी के चेसिस में टक इन रहेगा। अब बात करते हैं वो 5% केस की। वो 5% केस क्या होता है, देखिए गाड़ी का जो अपने को एक्टिवा यानी कि होंडा जो अपने को गाड़ी प्रोवाइड कर रही है उसकी जो स्ट्रेंथ और बिल्ड क्वालिटी उतनी टॉप नॉच क्वालिटी नहीं है। तो उस गाड़ी में क्या होता है, कभी कभी वॉशर या फिर कभी कभी जो एक्सेसरीज हम गाड़ी में इंस्टॉल करते हैं, जो एक्सेसरीज हमारी गाड़ी को प्रोटेक्शन देती है, बाहरी आउटसाइडर्स हमारी गाड़ी से जब ना लड़ जाएँ, ताकि अगर लड़ भी जाए तो हमारी गाड़ी में जो है वो सेफ्टी बनी रहे। तो उस सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए गाड़ी हमें कंपनी हमें एक्सेसरीज प्रोवाइड करती है। कभी कभी क्या होता है, वो एक्सेसरीज बहुत ज़्यादा लूज़ होती है जिस वजह से हमारी गाड़ी से हमको साउंड सुनने को मिलती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वो 5% केस में वो चीज़ आ गई। सेकंड क्या आता है, जो साइड के फेंडर्स होते हैं गाड़ी के, जहाँ पे लिखा हुआ होता है एक्टिवा 125, जहाँ पे वो लिखा हुआ है, साइड के फेंडर्स जो होते हैं गाड़ी के, कभी कभी वहाँ से साउंड आती है। थर्ड साउंड कहाँ से आती है, आपके पीछे वाले मड गार्ड से। जो आपका पीछे मड गार्ड इंस्टॉल होता है, जहाँ से वो कीचड़ वगैरह, जब हम गाड़ी चलाते हैं तो कीचड़ वगैरह ऊपर नहीं आता, वो मड गार्ड में ही लग जाता है, तो वहाँ से साउंड आती है। थर्ड जो है वो मड गार्ड से। ये 3 जगह से आपकी गाड़ी में साउंड आ सकती है। आप कैसे इसको ठीक करवाएंगे, मड गार्ड को फिक्स करवाना बहुत ईजी है। बाहर से हमें नट बोल्ट दिखता है, हमें बाहर से ही उस मड गार्ड को कस लेना है। सेकेंडली जो फेंडर्स होते हैं, फेंडर्स देखिए आपके फेंडर्स ज़्यादा हिल तो नहीं रहे हैं, अगर आप उसको मूव करके देखिए, अगर ज़्यादा हिल रहे हैं, अगर आपको आवाज़ सुनने को मिल रही है, बिकॉज देखिए अगर फाइबर्स को अगर आप मूव करेंगे तो वो चुर्र चुर्र करके आवाज़ आएगा, वो मैं समझ सकता हूँ, वो अलग चीज़ होगी। लेकिन मेटल की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। अगर आप गाड़ी को साइड से भी प्ले करके देख रहे हैं, यहाँ से ही प्ले करके देख रहे हैं, तो मेटल की आवाज़ नहीं आनी चाहिए। थर्ड, जो एक्सेसरीज है उसको प्रॉपर आप फिट करके देखिए, अगर फिट हो रहा है, कहीं पे वॉशर अगर लूज़ है, कहीं पे कुछ चीज़ की कमी है तो उसको इंस्टॉल करवाइए। ये चीज़ 5% केस में आती है। अब नेक्स्ट बात करते हैं जो आपने कहा वाइज़र की।
तो वाइज़र बेसिकली होता क्या है कि वाइज़र भी वही गेम है। वाइज़र की जो क्वालिटी हमें कंपनी प्रोवाइड करती है उसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा बेकार, बहुत ही ज़्यादा घटिया है। तो मैंने भी उसमें एक ट्रिक अपनाई थी, वो ट्रिक ये है, जो आपको थर्मोकोल की शीट मिलती है, यानी कि एक ऐसी पॉलीथीन होती है, एक ऐसी पतली पॉलीथीन होती है जिसमें हमारे रेफ्रिजरेटर्स या फिर एसीज़ या फिर हमारे जो टीवीज़ होते हैं वो पैक होके आते, ताकि जो है मॉइस्चर न लगे, सेकेंडली हमारे एयर टाइट पैकिंग हो। तो वो चीज़, यानी कि अगर हमारी कंपनी से कोई माल आता है तो क्या होता है कि स्क्रैचेस वगैरह लगने के चांसेस थोड़े बढ़ जाते हैं, जिस वजह से कंपनी हमें एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है। बबल रैप की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, याद रखिए, क्योंकि एक बबल रैप आता है, मैं थर्मोकोल शीट की बात कर रहा हूँ। तो क्या करना है, आपको थर्मोकोल की शीट लेना है, और शीट लेने के बाद अब मैं यहीं पास में देखिएगा मैंने क्या किया था, आपको मैं दिखाता हूँ। वाइज़र, ये देखिए, अब ये जो वाइज़र है, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड करके रखी हुई है। अब देखिए, ये जो गाड़ी है, ये गाड़ी का जो वाइज़र है, ये इसको फ्रंट वाइज़र, यहाँ से आपकी बेसिकली आवाज़ आ रही है। तो इसकी जो क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा वीक है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। तो हमें क्या करना है, इस वाइज़र को फर्स्ट ऑफ ऑल ओपन करवाना है, निकलवा देना है बाहर, और निकलवाने के बाद आपको देखना है कोई जो पार्ट है वो झूल तो नहीं रहा है। क्या होता है, हमारी गाड़ी में जो बज़र इंस्टॉल किया जाता है वो बेसिकली डबल साइडेड टेप से स्टिक होता है, यानी कि अगर डबल साइड टेप का जैसी गम खत्म होगा वो बज़र जो है वो ऑटोमेटिकली झूलने लग जाएगा, यानी कि वो बज़र जो है अपनी जगह पे स्टक इन नहीं रहेगा। तो आपको चेक करवाना है कोई भी पार्ट जो है वो झूल यानी कि लटक तो नहीं रहा है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ आपको क्या चेक करवानी है, यहाँ पे जो वाइज़र है आपका, वाइज़र और आपके मीटर के बीच में, यानी कि आपका जो वाइज़र रहेगा और जो मीटर रहेगा, यानी कि मीटर क्या होगा, मीटर आपको दिखाता हूँ। वाइज़र, ये देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो आपका वाइज़र है, यहाँ से आप हेडलाइट एडजस्ट करते हैं, ये जो हेडलाइट वाला सीन है, और ये है वाइज़र वाला। ये देख लीजिएगा कि ये जो नट बोल्ट है आपका, कहीं ये फ्री तो नहीं है, यानी कि 90% केस में क्या होता है कि नट बोल्ट जो है वो फ्री हो जाता है। तो आपको चेकआउट करना है कि ये जो नट बोल्ट है वो फ्री नहीं होना चाहिए, यानी कि ये प्रॉपर टाइट हो रहा हो, ठीक है ना। और थर्ड, ये नट बोल्ट चेक करवाने के बाद आपको देखना है, ये वाइज़र जो आप लोग ऊपर नीचे करके देखिए, अगर ये ऊपर नीचे हिल रहा है तो आवाज़ आएगी, बहुत सीधी सी साफ सी बात है। और जो आपका ये जो आपकी जो गाड़ी है, आप देखिए, ये जो मीटर है और यहाँ पे जो ये ब्लैक आपको प्लास्टिक की कवरिंग मिलती है, उसके बाहर जो है आपको जो ये फाइबर का पार्ट मिलता है, इसके बीच बेसिकली साउंड क्रिएट होती है। इसके बीच में ये जो ब्लैक वाला पार्ट आप देख पा रहे हैं, और ये वाला जो पार्ट है, ये वाला और ये वाले के बीच में जो है वो साउंड क्रिएट होती है। तो यहाँ पे आपको थर्मोकोल की पॉलीथीन को लगा देना, एक साइड यहाँ से, एक साइड यहाँ से, एक साइड यहाँ से, फोल्ड करके आपको यहाँ पे पॉलीथीन लगाना है, एक साइड यहाँ, एक साइड यहाँ, एक साइड यहाँ, और बाद में जो है नट बोल्ट कस देना है। उसके बाद आपकी गाड़ी के जो वाइज़र से है वो साउंड नहीं आएगी। तो ये सारे सिंपल से स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं, और मुझे फिर बाद में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपकी जो है प्रॉब्लम को सॉल्व हुई कि नहीं हुई। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।